ये है BMW की 7 सीरीज़ और ये BMW की सबसे बड़ी गाड़ी है। 7 सीरीज़ का नाम क्यों है? क्योंकि ये इसमें मुख्तलिफ़ मॉडल्स होते हैं और जो नाम है वो 7 से शुरू होता है। जैसे ये है 730 Li, तो यकीनन ये 30 का मतलब है कि 3.0 लीटर इंजन यानी 3000 सीसी होगा। L का मतलब लॉन्ग व्हील बेस यानी लंबी गाड़ी है ये, और I का मतलब फ्यूल इंजेक्शन। तो इसी तरह अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो ये एक और है यहाँ पे 750 Li यानी 5000 सीसी इंजन लॉन्ग व्हील बेस और इंजेक्शन के साथ। तो गाड़ी काफ़ी बड़ी है, ज़ाहिर है अकॉर्ड और कैमरी से तो बहुत ही बड़ी है। फिर ये आती भी लग्जरी में है, तो ये उनसे कहीं ज़्यादा महंगी है। ये यकीनन पाकिस्तान में होगी 2 करोड़ से ऊपर की तो आराम से, जो कि ज़्यादा है, मैं मानता हूँ बहुत ज़्यादा है। सिर्फ ड्यूटी की वजह से इतनी ज़्यादा है ड्यूटी कम हो तो वाकई ये गाड़ियाँ और नज़र आएँ। ठीक है, इसमें मुख्तलिफ़ प्राइसेस हैं, मुख्तलिफ़ इंजन हैं, तो मैं सब डिस्क्रिप्शन में लिख दूँगा। मैं आपको इसका इंटीरियर दिखाना चाहता था, तो वो ये है। ठीक है ना, सबसे पहले सारे डायल्स डिजिटल हैं, ठीक है ना। फिर आगे कंप्यूटर स्क्रीन है, यहाँ नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो है वो AC ग्रिल है। अभी लाइट का मैं थोड़ा सा जूम फोकस करने मुश्किल हो रही है मुझे। ओके, फिर नीचे आते हैं तो ये यहाँ पे तो सारे ये मल्टीमीडिया के बटन्स हैं। ठीक है, और नीचे यहाँ पे सारे कंट्रोल्स हैं एयर कंडीशनिंग के। फिर हम नीचे आते हैं और तो ये गियर लेवर है, और यहाँ पे BMW का iDrive का कंट्रोलर है। ये बेसिकली एक माउस है जो कि घूमता है, तो यहाँ पे देखें ऑप्शंस मुख्तलिफ सेलेक्ट कर सकते हैं आप। फिर यहाँ पे टच पैड भी दिया हुआ है, ये आप अंदर जब किसी सेक्शन में जाते हैं तो उसके जो भी ऑप्शन सेलेक्ट करना है वो कर सकते हैं। प्लस शॉर्टकट्स दिए हुए हैं, मेन्यू का बटन है, मैप है, नेविगेशन है, कम्युनिकेशन है, मीडिया है, ऑप्शंस भी है और बैक का बटन भी है। तो अगर आप बैक जाते हैं तो ये बैक जाता है और आप जो भी सेलेक्ट करना चाहते हैं हम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये घूमता भी है, ये हिलता भी है और ये दबता भी है। ठीक है ना, तो जो भी सेलेक्ट करना है आपको, आप यहीं से बैठे बैठे बस सेलेक्ट कर लें। प्लस स्टीयरिंग व्हील भी काफ़ी सारे बटन हैं यहाँ पे तो वॉइस कमांड का है, टेलीफोन का है, आई बिलीव ये वॉल्यूम का है, प्लस माइनस। यहाँ पे एक छोटा स्विच भी है, ऊपर नीचे अच्छा स्क्रॉल होता है। यहाँ पे भी सेम है, यहाँ पे स्पीड लिमिट का बटन है, और आई बिलीव ये डायल्स का बटन है, और भी डिफरेंट बटन्स हैं। अच्छा, एक चीज़ आप और नोट करोगे कि दरवाजे में जो है लाइटिंग है हर तरफ, ये एम्बियंस लाइटिंग जो है अब आहिस्ता आहिस्ता सब गाड़ियों में आने शुरू हो गई है। तो स्टार्टिंग तो ज़्यादा महंगी गाड़ियों में ही आया था क्योंकि एडिशनल फंक्शन है। मैंने मुख्तलिफ रंग देखे हैं, ब्लू, ग्रीन, रेड, तो इसमें हल्का सा पर्पल दिया हुआ है। अच्छा, इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन यहाँ पे है पीछे। तो इंटीरियर तो काफ़ी बड़ा है और काफ़ी स्पेशल है, सीट्स भी बहुत अच्छी हैं इसकी। स्टीयरिंग व्हील फुल लेदर का है। चलो मैं आपको पीछे का दिखाता हूँ। पीछे जब आते हैं तो बहुत जगह है पीछे बैठने की। पीछे भी 2 अलग अलग टीवीज़ हैं, और अगर आपको कंट्रोल करना है सब कुछ तो वो यहाँ से हो सकता है। यहाँ पे शॉर्टकट्स हैं, अभी तो ये ऑन शायद ना हो, गाड़ी की ऑफ है, नहीं हो गए। ठीक है, तो आप अपने हिसाब से फिर यहाँ पे अच्छा टैबलेट लगा हुआ है, गाड़ी में बिल्ट इन टैबलेट है। अच्छा, तो अभी वो फुल चार्ज नहीं हुआ हुआ है। आई थिंक सैमसंग का है, टैब 3 है कोई सा। अच्छा, वो चार्ज हो रहा है, ज़बरदस्त। तो गाड़ी के सारे ऑप्शंस आप अपना यहाँ टैबलेट फिक्स करके चला सकते हैं। शायद ही टच स्क्रीन हो, नहीं ये तो टच स्क्रीन नहीं। अच्छा, सब कुछ आई बिलीव यहीं से चलेगा, तो ये अच्छा है।
ये भी बटन है, आई डोंट नो ये किस चीज़ का है। यहाँ हम नीचे देखते हैं सीटों के बीच में, तो यहाँ पे एसी कंट्रोल्स हैं, आप पीछे वाले अपने हिसाब से जो है वो एसी कंट्रोल कर सकते हैं, वो तेज़ करना है, हल्का करना है। प्लस एम्बियंस लाइटिंग भी पीछे की तरफ है, और यहाँ सीट पे भी है स्क्रीन के नीचे। अच्छा, क्योंकि ये छोटी छोटी एलईडीज़ होती हैं, तो ये आप अपने हिसाब से अपने रंग भी एडजस्ट कर सकते हैं। आपको अगर ये अभी पिंक पर्पल हुई में आप अपने रेड और ब्लू करना चाहते हैं, ग्रीन और टर्कोइज करना चाहते हैं, वो भी हो जाएगी, आपकी मर्ज़ी आप कौन से कलर करवाना चाहते हैं। तो ये है पूरी गाड़ी। मुझे बताइएगा कमेंट्स में आपको कि कैसी लगी।